हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों अभी ऐसा है कि बारिश की वजह से मौसम आप देख रहे हो बहुत ख़राब है। मौसम बारिश की वजह से ब्लॉग नहीं आ पा रहा है और 2 दिन से ब्लॉग नहीं आया। इस मौसम क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब है, घर से कहीं निकल नहीं पा रहे हैं। तो अभी 1-2 दिन में ब्लॉग आने लगेगा। जब मौसम ठीक होगा तो फिर चलते हैं, फिर कहीं चलेंगे, ब्लॉग बनाते हैं। अभी फ़िलहाल देख सकते हो बारिश पड़ रही है। तो अब देखते हैं मौसम को खुलता है, फिर मौसम खुलते ही ब्लॉग आएगा और मिलते हैं सीधा ब्लॉग पे। अभी के लिए बाय।